हेलो स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट्स टिल नाउ वी हैव कंप्लीटेड फर्स्ट सिक्स चैप्टर ऑफ योर क्लास 11th मैथमेटिक्स बुक. ओके स्टूडेंट्स, लास्ट चैप्टर वी हैव कंप्लीटेड दैट वाज चैप्टर नंबर 6 लीनियर इनइक्वालिटीज. ओके सो टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट द नेक्स्ट चैप्टर विच इज चैप्टर नंबर 7 एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस. ओके सो बिफोर स्टार्टिंग परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशन we should know students why we are using it. Okay, what is the use of permutation and combinations? Okay, so students, suppose in a daily life you have seen many objects around you. Okay, in the daily life you have seen many objects around you, so with the help of permutations and combinations we have able to find how many number of ways we can arrange these objects or in how many ways we can select these objects from the total number of objects. Okay, means suppose there are 5 objects are there and you have to arrange them. You have to arrange them all or you have to arrange only few of all. Okay, so with the help of permutation and combination, we can find the number of ways we can arrange the particular objects. Okay, and the most important thing is that for arranging or selecting the object, we don't need to calculate them. Okay, we don't need to calculate them, just we have to follow some rules and regulation and we can easily arrange or select some of the object or all of the objects. Okay, so this is the basic idea why we are using permutations and combination. The meaning of permutation is arranging the objects and the meaning of combination is selecting the objects. Okay, you can arrange all objects or you can arrange few of all objects. Means if there are 5 objects are there, so either you can arrange all or you can arrange some of all. Okay, and with the help of combination we can select them. Okay, permutation means arrangement and the combination means selection. Okay, so these things we will study in the upcoming chapters. So before starting permutations and combination, we should know the fundamental principle of counting. Okay, so our first topic is that fundamental principle of counting. Okay, fundamental principle of counting. So in fundamental principle of counting, student, there are two principle. Okay, there are two principle. The first one is fundamental principle of multiplication and the fundamental principle of addition. Okay, see, the theorem is fundamental principle of counting, and the counting can be done by two ways, either by the multiplication or by the additions. So before starting the first principle, that is fundamental principle of multiplication, fundamental principle of multiplication, we will use some example to understand it. Okay, we will use some example. See, there is a formula of fundamental principle of multiplication, but before writing the formula I want to show you some example. Okay, कैसे ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे. सो स्टूडेंट, सपोज देयर इज अ बॉय मोहन एंड ही हैज 3 पैंट एंड 2 शर्ट्स. ठीक है, मोहन के पास 3 पैंट्स है और 2 शर्ट्स है. सो हाउ मेनी डिफरेंट पेयर ऑफ पैंट एंड शर्ट कैन ही ड्रेस अप. ओके, सो आई कैन राइट अ क्वेश्चन लाइक सपोज आई एम राइटिंग द एग्जाम्पल. ओके, बिफोर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन, I want to tell you one example, that is Mohan has 3 pants and 2 shirts. Okay, and 2 shirts. ठीक है, how many different pairs of a pant and a shirt
of a pant and a shirt can he dress up with? Okay, can he dress up with? ठीक है, चलो एक क्वेश्चन है. देखो पहला जो हम लोग को पढ़ना था इस चैप्टर में वो था फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग. और फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग में भी दो होते हैं, कौन से? फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन एंड द फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ एडिशन. तो पहले हमने लिखा फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, और इसको समझने के लिए वी हैव रिटन अ एग्जांपल. ओके, एंड द एग्जांपल इज मोहन हैज थ्री पैंट्स. ओके, मोहन हैज थ्री पैंट्स एंड टू शर्ट्स. हाउ मेनी डिफरेंट पेयर्स ऑफ अ पैंट एंड अ शर्ट कैन ही ड्रेस अप विद? ओके, means how many pair of a pant and a shirt he can dress. ठीक है, तो suppose Mohan is a boy and he has three pants. Okay, so suppose he has P1, P2 and P3. ठीक है, there are three pants and he has also two shirts. Okay, so suppose the shirt number 1 is F1 and the shirt number 2 is S2. So what can be the possibility of wearing a pair of pant and a shirt? तो सपोज आई एम चूजिंग अ पैंट नंबर 1, सो विद द हेल्प ऑफ पैंट नंबर 1 आई कैन चूज टू शर्ट ना. आइदर आई विल चूज शर्ट नंबर 1 और आइदर और आई विल चूज शर्ट नंबर 2. सो फॉर वन पैंट हाउ मेनी पॉसिबिलिटीज आर देयर स्टूडेंट ऑफ शर्ट? फ्रॉम वन पैंट हाउ मेनी पॉसिबिलिटी ऑफ शर्ट आई कैन वियर? सो S1 एंड S2. सो सिमिलरली इफ मोहन हैज थ्री पैंट्स सच एज P1, P2, P3, ओके, एंड it had he also have two shirt, that is S1 and S2. So for each pant means हर एक पैंट के लिए उसके पास दो दो ऑप्शन है. अगर वो पैंट नंबर 1 को चूज करता है तो उसके पास शर्ट पहनने का कितना ऑप्शन है? Either he will wear shirt number 1 or he will wear shirt number 2. So कौन कौन सा पेयर पॉसिबल है पैंट नंबर 1 के साथ? पैंट नंबर 1 के साथ जो पेयर पॉसिबल है दैट इज P1 S1, एंड इसके साथ जो पेयर पॉसिबल है दैट इज P2 S2. ठीक है, पैंट नंबर 1 के साथ दो पॉसिबिलिटी है शर्ट्स की, दैट इज F1 एंड S2. सो पेयर हमको लिखना था, तो एक पैंट दैट इज P1, देन शर्ट S1, एंड पैंट तो अभी भी सेम है, शर्ट चेंज हो गई, तो P2 S2. ठीक है, P1 S2 मतलब कि एक पैंट के साथ उसके पास शर्ट पहनने के दो ऑप्शन है. ऐसे ही पैंट नंबर 2 के साथ भी दो ऑप्शन होगा उसके पास, S1 एंड S2. So again, P2 S1 and P2 S2. And similarly, for pant number 3, he has again two options, that is S1 and S2. So he can wear, P3 S1 and P3 S2. So see student, what I have done, I have taken, suppose Mohan has three pants, that is P1, P2, P3. So for each pant, he has two options of shirt. Na? P1 ke saath do option hai shirt ka S1 or S2. P2 ke saath do option hai shirt ka S1 and S2. P3 ke shirt bhi do option hai S1 and S2. So usko to pant aur shirt saath mein pehenna hai na. To jab wo pant 1 wo le raha tha, to P1 ke saath do possibility bana, P1 S1 and P2 S2. Matlab ki pair humko lena hai na pant aur shirt ka. तो P1 S1 पहला पेयर, P1 S2 दूसरा पेयर. सिमिलरली P2 S1 तीसरा पेयर, P2 S2 चौथा पेयर, P3 S1 पांचवा एंड P3 S2 छठवां. तो देख रहे हो ना, तीन पैंट और दो शर्ट. तीन पैंट एक अलग इवेंट है, शर्ट एक अलग इवेंट है. तो हमको पूछा गया था कि हाउ मेनी पॉसिबिलिटी और हाउ मेनी पेयर ऑफ पैंट एंड शर्ट ही कैन वेयर. सो हाउ मेनी पेयर वी आर गेटिंग? वी आर गेटिंग सिक्स पेयर. So the answer of this question will be, there are six different pair of a pant and a shirt which Mohan can dress up. Okay, अगर उसके पास तीन पैंट और दो शर्ट है तो कितने तरीके से उनको पहन सकता है? 3 × 2 यानी कि 6. So answer will be 3 × 2 = 6. इसी principle को बोलते हैं fundamental principle of counting. मतलब कि if a event can done in m ways. Okay, अगर कोई इवेंट है जो कि एम वेज, एम मतलब एम फॉर मैन, इफ आर इवेंट कैन बी पॉसिबल विथ एम वेज एंड देयर इज अनदर इवेंट विच कैन पॉसिबल इन एन वेज, सो द टोटल नंबर ऑफ अकरेंस ऑफ इवेंट विल बी m × n. देख रहे हो,
Mohan can wear three pants means he can wear a pants like a three ways. Mohan pant तो पहन सकता है तीन तरीके से, Mohan shirt तो पहन सकता है दो तरीके से. तो Mohan pant and shirt मतलब कि दोनों को कितने तरीके से पहन सकता है, that will be 3 × 2 = 6. And that's why this principle is known as fundamental principle of multiplications. Okay, so first to write this example. ठीक है, after that I will tell you the statement of fundamental principle of multiplication. Okay, so please note down it. आप चाहते तो पहले शर्ट भी ले सकते थे, तो हर शर्ट के साथ कितनी पॉसिबिलिटी थी पैंट की, तीन पॉसिबिलिटी थी, तब भी छह ही आता. जैसे कि मैंने पहले P1, P2, P3 लिया ना, आप अगर S1 और S2 लेते तो हर शर्ट के साथ तीन पैंट की पॉसिबिलिटी है. अगर आप एक शर्ट लेते हो तो एक शर्ट के साथ तीन पैंट पहन सकते हो. तो अगर आपके पास दो शर्ट है तो छह हुआ ना टोटल, तो यानी कि टोटल जो पॉसिबिलिटी होता शर्ट एंड पैंट का, दैट विल बी 6. एंड इसी थ्योरम को बोलते हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस एग्जाम्पल. सो व्हाट राइट द स्टेटमेंट ऑफ दिस प्रिंसिपल. ओके, सो आई एम गोइंग टू राइट इट, वेरी सिंपल इट इज. ओके, वेरी सिंपल, मतलब कि यहां पे दोनों इवेंट साथ में हो रहे हैं. ठीक है, तो टोटल कितने तरीके से हो सकते हैं, तो M × N. सो द स्टेटमेंट इज दैट if an event can occur in m different ways and different ways following another event can occur in n different ways, then the total number of occurrence of the event occurrence of the events in the given order is M × N. ठीक है, इट इज गिवन इन एनसीईआरटी बुक स्टूडेंट, इट इज गिवन. सो आर फर्स्ट प्रिंसिपल वॉज फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, एंड इन फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग देयर इज अ फर्स्ट सब पार्ट दैट इज फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन. ओके, सो वॉट इज फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन, जस्ट बिफोर आई टोल्ड यू विद द एग्जाम्पल दैट इफ एन इवेंट कैन अकर इन एन डिफरेंट वेज. ओके, अगर कोई इवेंट m डिफरेंट वे से हो सकता है, उसके बाद एक दूसरा इवेंट है जो कि n डिफरेंट वे से हो सकता है, देन द टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स इन गिवन ऑर्डर, मतलब कि पहले ये वाला इवेंट होगा देन दूसरा वाला इवेंट होगा, कितने तरीके से हो सकता है, m × n. जैसे कि तीन पैंट और दो शर्ट थे, ठीक है, और मोहन को क्या करना था, एक पेयर बनाना था पैंट और शर्ट का. तो हमसे पूछा गया था हाउ मेनी पेयर ऑफ पैंट्स एंड शर्ट ही कैन वियर. ओके, सो पहले उसने क्या किया, पैंट को चूज कर लिया. ठीक है, तो उसने एक पैंट को चूज किया, तो उसके साथ दो ऑप्शन थे. ठीक है, तो जब एक इवेंट हो रहा है देन दूसरा वाला इवेंट हो रहा है. ठीक है, तो इस केस में अगर हमको ये पूछा जाता है कि हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ इवेंट कैन बी पॉसिबल, सो द आंसर विल बी m × n. m इज द टोटल नंबर ऑफ वेज ऑफ फर्स्ट इवेंट एंड n इज द टोटल नंबर ऑफ वेज इन द सेकेंड इवेंट. ओके, पहले इवेंट में अगर पहला इवेंट m तरीके से हो रहा है, दूसरा इवेंट n तरीके से हो रहा है, देन द टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स विल बी m × n. और इसीलिए इस प्रिंसिपल को बोलते हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन. ओके, अब इसको एक एग्जांपल से बताते हैं स्टूडेंट. अब देखो
ये केवल दो ही इवेंट के लिए पॉसिबल नहीं होता है। जैसे कि मान लो कि बहुत सारे इवेंट है, जैसे कि तीन इवेंट है, कि अगर पहला वाला इवेंट एम तरीके से हो रहा है, दूसरा वाला इवेंट एन तरीके से हो रहा है, तीसरा वाला इवेंट पी तरीके से हो रहा है, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ इवेंट जितने भी इवेंट होंगे और जितने वेज होंगे उनके आपस में मल्टीप्लाई होते जाएंगे। जैसे कि पहला वाला इवेंट पांच तरीके से हो रहा है, दूसरा वाला चार तरीके से और तीसरा वाला तीन तरीके से, देन द टोटल नंबर ऑफ इवेंट विल बी 5 × 4 × 3, क्योंकि ये फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग है, इसलिए सारे वेज को मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, तो इसी से एक हम लोग कंक्लूजन निकालते हैं ठीक है। पहले आप ये लिख लो ओके, अब मान लो बहुत सारे इवेंट है, इफ जैसे कि इसी से कॉन्क्लूजन मैं निकाल सकता हूं, कॉन्क्लूजन क्या, इफ देयर आर सो मेनी इवेंट्स विच कैन अकर इन M1, M2, M3 and so on ways, then total number of events is equal to M1 × M2 × M3 × and so on। मतलब कि अगर पांच इवेंट है, एक इवेंट एम तरीके से हो रहा है, एक इवेंट मान लो एम वन तरीके से, दूसरा एम टू तरीके से, तीसरा एम थ्री, चौथा एम फोर, पांचवा एम फाइव, तो हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स कैन बी पॉसिबल, सो द आंसर विल बी M1 × M2 × M3 × M4 × M5। इन द स्टेटमेंट देयर आर ओनली टू इवेंट्स, वन वॉज हैपनिंग विथ एम वेज एंड द अनदर वन वॉज हैपनिंग विथ एन वेज, so total number of event was m into n, so similarly if there are more than two events, so they can be done with many ways, suppose first events can be done by m ways, second event can be done by n ways, third event can be done by p ways, so the total number of event will be m into n into p, okay, jitne bhi event honge aur unka jitne bhi ways honge wo aapas mein kya ho jayenge, multiply, theek hai, isko ek question se batate hain to clear hoga aapko। ये केवल दो ही इवेंट पे पॉसिबल नहीं है, ये बहुत सारे इवेंट पे भी पॉसिबल है, ठीक है, अगर तीन होंगे तो तीनों के वेज आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, अगर चार होंगे तो चारों के नंबर ऑफ वेज आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, अगर पांच होंगे तो पांच होंगे, ठीक है। हम लोग का जो स्टेटमेंट था उसमें केवल दो इवेंट थे, एक एम वेज से हो रहा था और दूसरा एन वेज से, तो टोटल नंबर ऑफ इवेंट कितना हो गया था, m × n। वैसे ही अगर पांच छह इवेंट दिए हों और सभी के सभी कुछ अलग अलग तरीके से हो रहे हों, तो उनके जितने भी वेज होते हैं वो आपस में क्या हो जाते हैं, मल्टीप्लाई, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन है स्टूडेंट, एक एग्जांपल से बताते हैं, एग्जांपल बहुत सिंपल है ये, फाइंड द नंबर ऑफ फोर लेटर वर्ड्स with or without meaning, with or without meaning which can be formed out of the word rose, where the repetition of the letter is not allowed,
ठीक है। अब देखो, फाइंड द नंबर ऑफ फोर लेटर वर्ड्स, फाइंड द नंबर ऑफ फोर लेटर वर्ड्स, हमें चार लेटर वर्ड बताना है, ऐसे कितने चार लेटर वर्ड जो कि विद और विदाउट मीनिंग, जिनका मतलब हो चाहे ना हो, कैन बी फाउंड आउट विद द वर्ड रोज वेयर द रिपीटेशन ऑफ द वर्ड इज नॉट अलाउड। ओके, देखो हमारे पास एक वर्ड है रोज, ठीक है, इस रोज में जितने वर्ड यूज हुए हैं उनके वर्ड से हमें एक फोर लेटर का वर्ड बनाना है, ठीक है, और ऐसे बनाना है कि चाहे उनका मीनिंग निकले चाहे मीनिंग ना निकले, ठीक है, मीनिंग निकले तो अच्छी बात है, ना निकले तभी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जिसमें रिपीटेशन ऑफ द वर्ड इज नॉट अलाउड, ठीक है। हमें किससे बनाना है स्टूडेंट, हमें इस वर्ड के लेटर्स जो है, हमारे पास कौन सा वर्ड है रोज, ठीक है, हमारे पास रोज एक वर्ड है जिसमें कितने लेटर है चार, तो हमें इन लेटरों की मदद से एक फोर लेटर का वर्ड बनाना है जो कि चाहे जिसका मीनिंग हो चाहे ना हो। तो हमसे ये पूछा गया है कि कितने फोर लेटर वर्ड हम लोग बना सकते हैं इन चार वर्ड से। ओके, तो हमको क्या बनाना है स्टूडेंट, हमको बनाना है फोर लेटर वर्ड। ओके, फोर लेटर वर्ड किससे बनाना है, रोज से बनाना है, हमें इससे बनाना है रोज से, ठीक है। हमारे पास एक वर्ड दिया था रोज, हमें रोज में जो वर्ड्स यूज हुए हैं उनकी मदद से एक फोर लेटर का, मतलब एक फोर लेटर का वर्ड बनाना है, ठीक है। तो हमसे ये पूछा गया है कि फोर लेटर के ऐसे कितने वर्ड्स हम लोग बना सकते हैं, ठीक है, विद और विदाउट मीनिंग। तो देखो इस रोज में कितने वर्ड यूज हुए हैं, चार, ठीक है, चार वर्ड यूज हुए हैं, ठीक है, फोर वर्ड्स यूज हुए हैं, ठीक है, और हमको इन फोर वर्ड्स से फोर लेटर का वर्ड भी बनाना है, फोर लेटर का क्या बनाना है, वर्ड्स। तो देखो मैंने चार प्लेस बना लिया क्योंकि चार प्लेस से ये पता चल रहा है कि हमें फोर लेटर वर्ड बनाना है, ठीक है। तो मान लो मुझे इस प्लेस पे कोई लेटर चूज करना है, इस प्लेस पे मुझे कोई लेटर लिखना है, तो मुझे किसकी मदद से बनाना है, मुझे इसी की मदद से बनाना है ना, और इसमें कितने वर्ड है, चार वर्ड है। तो मतलब कि जब हम वर्ड बनाएंगे तो मान लो मैंने इस प्लेस पे कोई वर्ड लिखना है आर ओ एस ई में से, ठीक है, तो या तो मैं यहाँ पे आर लिख दूंगा, या तो मैं यहाँ पे आर लिख दू तब भी बन जाएगा, या तो मैं यहाँ पे ओ लिख दू तब भी बन जाएगा, या तो मैं यहाँ पे एस लिख दू तब भी, और या तो मैं यहाँ पे ई लिख दू तब भी। तो मतलब कि अगर मुझे इस प्लेस को फिल करना होगा तो मेरे पास कितने तरीके हैं, कितने वर्ड्स हैं मेरे पास इसको फिल करने के लिए। अगर मुझे इस प्लेस को फिल करना है, फॉर एग्जाम्पल किससे फिल करना है, इन वर्ड से, तो मैं, मेरे पास कितने तरीके हैं इसको फिल करने के, मैं यहाँ पे आर भी फिल कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे ओ भी फिल कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे एस भी फिल कर सकता हूँ, और मैं यहाँ पे ई भी फिल कर सकता हूँ। तो इस प्लेस को, एक पर्टिकुलर प्लेस को फिल करने के लिए मेरे पास कितने तरीके हैं, चार। तो इस प्लेस को मुझे फिल करने का कितने तरीके हैं, चार, ठीक है। अब बता मुझे, चार तरीके हैं ना, चार तरीके हैं इस प्लेस को मैंने मान लो फिल कर दिया, सपोज ये फिल हो गया, ठीक है। अब मुझे इन तीन प्लेस को फिल करना है, ठीक है, इन तीन प्लेस को फिल करना है, तो चार में से एक वर्ड तो यूज कर लिया ना मैंने, क्योंकि जब फिल, समझो मेरी बात, हमारे पास चार वर्ड थे, तो सपोज मुझे यहाँ पे एक वर्ड चूज करना था, तो चार वर्ड में से या तो मैं यहाँ पे ओ लिख सकता हूँ, या ओ आर लिख सकता हूँ, या एफ लिख सकता हूँ, या ई लिख सकता हूँ। तो इस प्लेस को फिल करने के लिए मेरे पास कितने वेज है, फोर वेज है, ठीक है। तो मान लो ये प्लेस फिल हो गया, ठीक है, अब कितने बच गए हैं, तीन प्लेस, अब इन तीन प्लेस को फिल करना है। अब मैं इस वाले प्लेस पे आता हूँ, इसको कितने वेज से फिल कर सकता हूँ, तो आप एक बात बताओ, यहाँ पे लिखा गया है रिपीटेशन ऑफ वर्ड इज नॉट अलाउड, मतलब कि अगर ये वाला वर्ड फिल हो चुका है, ये वाला प्लेस फिल हो चुका है, तो मतलब कि एक वर्ड यूज हो चुका होगा, तो अब कितने वर्ड बचे होंगे हमारे पास, तीन। कितने वर्ड बचे होंगे, तीन। तो इसका मतलब है ये वाला प्लेस, मान लो यहाँ पे मैंने आर को फिक्स कर दिया, फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैंने आर यूज कर लिया होता, तो यहाँ पे मेरे पास कितने वर्ड बच जाते, तीन वर्ड बच जाते। तो इस प्लेस को मैं तीन तरीके से भर सकता हूँ, या तो यहाँ पे ओ हो जाएगा, या तो यहाँ पे एस होगा, यहाँ पे ई होगा। तो मतलब कि इस प्लेस को मैं भर सकता हूँ तीन तरीके से, तो ये तीन हो गया, ठीक है। सिमिलरली अब मेरे पास दो प्लेस बच गए और मेरे पास दो वर्ड भी बच गए, तो मेरे पास जो ये वाला प्लेस है इसको मैं कितने तरीके से भर सकता हूँ, इसको मैं दो तरीके से भर सकता हूँ, क्योंकि दो वर्ड ऑलरेडी यूज हो चुके हैं, तो इसको दो तरीके से, और एंड द एंड इसको वन तरीके से। तो कहने का मतलब ये है, हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स बता देना, कितने वर्ड्स बन सकते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ वेज देखो, पहला वाला प्लेस चार तरीके से, दूसरा वाला वर्ड तीन तरीके से, देन टू तरीके से, देन वन तरीके से, देन द टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स विल बी व्हाट स्टूडेंट, टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स विल बी 4 × 3 × 2 × 1, दैट इज 24। मतलब कि रोज के लेटर से हम लोग 24 फोर लेटर वर्ड्स बना सकते हैं,
ठीक है, 24 फोर लेटर वर्ड्स बना सकते हैं, बहुत सिंपल है। अब चार लेटर वर्ड बनाओगे आप तो आपके पास चार प्लेस होगा और वन बाय वन सबको फिल करोगे, तो ये आप चूज कर लो आप किस प्लेस को पहले फिल करना चाह रहे हो। तो मैंने चूज किया था मैं पहले इस प्लेस को फिल करूंगा, तो मेरे पास ये रोज एक वर्ड था और उस वर्ड के चार लेटर थे, तो इस प्लेस को मैं चार तरीके से भर सकता हूं ना। तो जब मैं इसको भर दिया होगा तो एक लेटर यूज हो चुका होगा, अब कितना बचा होगा, तीन। अब उसके बाद वाला जो ऑप्शन है उसको कितने तरीके से भर सकते हैं, तीन लेटर बचे होंगे तो तीन तरीके से भर सकते हैं इसको, या तो ओ हो सकता था या तो एस या तो ई। सिमिलरली इसको टू से और इसको वन से, और इन सबको मल्टीप्लाई कर दोगे सो दैट टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स वी कैन फॉर्म विद द हेल्प ऑफ फोर लेटर वर्ड्स दैट इज रोज। ओके, इस रोज की मदद से हम लोग चार लेटर वर्ड्स कितने बना सकते हैं, 24। तो यही फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लीकेशन है, बहुत ईजी है स्टूडेंट, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो हो जाएगा, ठीक है, बहुत ईजी है। बस आपको देखना है कि कौन सा प्लेस कितने तरीके से भर सकते हैं। अगर और अगर बाई चांस इसी क्वेश्चन में ये लिखा होता कि रिपीटेशन ऑफ वर्ड इज अलाउड, मतलब कि जो वर्ड आप यूज एक बार फिल कर चुके हो वो दोबारा यूज कर सकते हो, तो अगर यहां पे ये होता, मान लो ये तो उसका आंसर हो गया, ठीक है, मान लो ये लिख लेना आप, ये एग्जांपल है आपके बुक में, मान लो यहां लिखा होता रिपीटेशन ऑफ लेटर इज अलाउड, इज अलाउड। तो अब देखो अलाउड होता तो मतलब कि जो लेटर यूज हो चुका होता वो दोबारा फिर से यूज में आ सकता है। रिपीटेशन ऑफ वर्ड मतलब कि जो आप यूज कर चुके हो पहले वो दोबारा यूज कर सकते हो। तो एक बार बताओ, फिर से यही क्वेश्चन सॉल्व करना होता अगर आपको, तो इस प्लेस को कितने तरीके से भर सकते हैं आप, चार तरीके से, ठीक है। तो एक वर्ड यूज हो गया लेकिन वो वर्ड फिर से आप यूज कर सकते हो, मीन्स दैट यू हैव स्टिल फोर वर्ड्स, समझो मेरी बात। जब अलाउड नहीं था तो जब एक वर्ड यूज कर लिए थे तो तीन वर्ड बच गए थे, अब जब रिपीटेशन ऑफ द वर्ड इज अलाउड, रिपीटेशन ऑफ द लेटर इज अलाउड है अगर, तो जो वर्ड जो लेटर यूज हुआ है यहाँ पे वो दोबारा यूज कर सकते हैं। तो अभी भी हमारे पास कितने लेटर हैं, चार, तो दूसरा वाला प्लेस भी चार तरीके से फिल कर सकते हो, तीसरा वाला प्लेस भी चार तरीके से फिल कर सकते हो, चौथा वाला प्लेस भी चार तरीके से फिल कर सकते हो। तो यानी कि टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हो जाते हैं स्टूडेंट, टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हो जाते हैं, टोटल नंबर ऑफ वर्ड इस केस में फोर इंटू फोर दैट इज 256। ये तब होगा जब रिपीटेशन ऑफ लेटर इज अलाउड, ओके, सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन रिपीटेशन ऑफ इज नॉट अलाउड एंड रिपीटेशन इज अलाउड। चलिए अब एक और क्वेश्चन बताते हैं आपको, बहुत सिंपल है ये भी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी टू डिजिट इवन नंबर्स कैन बी फॉर्म्ड from the digits 1, 2, 3, 4, 5. If the digits can be repeated, okay? If the digits can be repeated. अब देखो क्वेश्चन क्या है, हाउ मेनी टू डिजिट्स इवन नंबर्स कैन बी फॉर्म्ड फ्रॉम द डिजिट्स 1, 2, 3, 4, 5 इफ द डिजिट्स कैन बी रिपीटेड, ठीक है, मतलब कि हम कितने ऐसे दो डिजिट इवन नंबर बना सकते हैं इन डिजिट की मदद से, अगर डिजिट को हम लोग रिपीट कर पाए, ठीक है, मतलब कि इन डिजिट की मदद से हमें टू डिजिट का ऐसा नंबर बनाना है जो कि क्या हो, इवन हो। तो मान लो मुझे टू डिजिट का इवन नंबर बनाना है, ठीक है, तो मैं दो प्लेस बना दिया, ठीक है, टू डिजिट में एक यूनिट प्लेस होगा और एक टेंस प्लेस होगा, ठीक है। अच्छा, हमें
टू डिजिट का इवन नंबर बनाना है, तो कोई नंबर इवन कब होता है स्टूडेंट? तो कोई भी नंबर इवन कब होता है? जब उसके यूनिट प्लेस पे कोई इवन नंबर हो, जब उसके यूनिट प्लेस पे कोई इवन नंबर हो या जीरो हो, ठीक है? अगर जीरो है तब भी इवन होगा, और अगर जीरो नहीं है या कोई इवन नंबर है तब भी इवन होगा। तो एक बात बताओ, हमें किन किन डिजिट की मदद से बनाना है? हमें इन सारे डिजिट की मदद से बनाना है, दैट इज 1 2 3 4 5। तो हम इन पांचों में से कौन से डिजिट यूनिट प्लेस पे यूज करें कि वो इवन बन जाए, बताओ मुझे। पांच डिजिट है और मुझे इवन बनाना है, तो इन पांचों में से मैं कौन कौन से डिजिट का यूज करूं यूनिट प्लेस पे जिससे वो इवन बन जाए? तो मेरे पास एक नंबर 2 है और एक नंबर 4 है, मतलब कि यूनिट प्लेस को मैं क्या कर सकता हूं कि या तो मैं यूनिट प्लेस पे 2 फिल कर दूं, या तो मैं यहां पे 2 फिल कर दूं, और या मैं यहां पे 4 फिल कर दूं, यही तो होगा। या तो मैं 2 फिल कर दूं या मैं यहां पे 4 फिल कर दूं। तो मतलब कि यूनिट प्लेस को मैं कितने तरीके से फिल कर सकता हूं स्टूडेंट? इन पांचों नंबर में से यूनिट प्लेस में वो मैं कितने तरीके से फिल कर सकता हूं? तो मेरे पास 5 नंबर है और 5 नंबर में कितने इवन नंबर है? 2। तो यानी कि यूनिट प्लेस को हम 2 तरीके से फिल कर सकते हैं, ठीक है? यूनिट प्लेस को 2 तरीके से फिल कर सकते हैं, मतलब कि या तो यहां पे 2 होगा या यहां पे 5 होगा, 4 होगा। अच्छा, यूनिट प्लेस तो हमारा फिल हो गया। अब बात आ गया टेंस प्लेस, तो टेंस प्लेस पे कुछ भी रहे तो एक डिजिट तो यहां यूज हो चुका है ना, लेकिन क्वेश्चन ने बोला है कि डिजिट्स कैन बी रिपीटेड, मतलब कि जो डिजिट्स यूज हो चुके हैं वो रिपीट भी हो सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि भले ही हम लोगों ने इवन नंबर यूज कर लिया यहाँ पे, लेकिन डिजिट अभी भी हमारे पास कितने हैं? 5 ही, क्योंकि डिजिट हम लोग रिपीट कर सकते हैं। तो इन पांचों डिजिट में से कोई भी डिजिट यहाँ फिल कर दो, इन पांचों में से कोई भी डिजिट यहाँ पे फिल कर दो तो कितना होगा? तब भी तो इवन ही होगा। तो मतलब कि टेंस प्लेस को हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं? 5। तो टोटल नंबर ऑफ टू डिजिट इवन नंबर विल बी 5 × 2, दैट इज 10। वैसे भी 2 डिजिट का नंबर था ना, तो यूनिट डिजिट कैन बी फिल्ड विद 2 वेज, टेंस डिजिट कैन बी फिल्ड विद 5 वेज, सो टोटल नंबर ऑफ पॉसिबिलिटी विल बी 5 × 2, दैट इज 10, ठीक है? अब देखो, इसका मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूं कैसे 10 ही नंबर बनेंगे। देखो, मान लो मेरे पास यूनिट डिजिट पे 2 है, ठीक है? मान लो मैंने यूनिट डिजिट को फिक्स कर दिया, ठीक है? मान लो मेरे पास यूनिट डिजिट पे 2 है, तो एक बात बताओ, मान लो, ठीक है? तो अगर यूनिट प्लेस पे 2 है स्टूडेंट, सपोज, तो मान लो यूनिट प्लेस पे 2 है, तो टेंस प्लेस पे हम 1 भी ले सकते हैं, टेंस प्लेस पे 2 भी ले सकते हैं, टेंस प्लेस पे 3 भी, 4 भी, 5 भी। तो जब 2 यूनिट प्लेस पे होगा तब भी 5 बनेंगे, और जब 4 यूनिट प्लेस पे होगा तब भी 5 ही बनेंगे। तो देखो टोटल कितने नंबर बना लिए आप, 5 5 10, और इस तरह भी 10 आया। तो ये फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग ये कहता है ना स्टूडेंट, आपको लिस्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको काउंट करने नहीं पड़ेगा। अगर आप इसका मेथड फॉलो करोगे तो आप ऑलरेडी बता सकते हो कि इन 5 डिजिट से कितने नंबर हम लोग बना सकते हैं, ठीक है? और जितने आएगा आंसर उतना आराम से बन जाएगा, उतना सही भी होगा, उसको आपको काउंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है? जैसे कि मान लो आपके पास 1 2 3 डिजिट है और आपको इनसे 3 डिजिट नंबर बनाने हैं, ठीक है? जहां पर रिपीटेशन ऑफ द वर्ड इज नॉट अलाउड, ठीक है? तो हमको इन डिजिट की मदद से 3 डिजिट का नंबर बनाना है ना, तो पहले आप 3 डिजिट बना लो, ठीक है? 1 2 3। मान लो मुझे यूनिट डिजिट फिल करना है, तो यूनिट डिजिट में इन तीनों को जगह कुछ भी फिल कर सकते हैं, तो यूनिट डिजिट कैन बी फिल्ड बाय 3 वेज, ठीक है? अब एक नंबर यूज हो गया, मतलब कि 1 2 3 में से कोई यूज हो चुका होगा, तो अगर रिपीटेशन ऑफ द वर्ड अलाउड नहीं है तो मतलब कि हमारे पास 2 बचेंगे, और अगर अलाउड है तो फिर से उतने ही बचेंगे। तो यहाँ पे अलाउड नहीं है तो इसको 2 तरीके से और इसको 1 तरीके से, तो 3 डिजिट की जो टोटल नंबर बना सकते हैं हम लोग वो होगा 1 × 2 × 3, दैट इज 6, ठीक है? तो यही सब क्वेश्चन है जो इस फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन से आप आराम से कर सकते हो, ठीक है? बहुत इजी है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, हमें इन डिजिट की मदद से 2 डिजिट का इवन नंबर बनाना था, ठीक है? तो मैंने 2 बॉक्स बना लिया, 2 बॉक्स मतलब एक टेंस प्लेस और एक यूनिट प्लेस। तो यूनिट हमें इवन नंबर बनाना है, तो इवन नंबर बनाने के लिए यूनिट प्लेस पे हमेशा कोई इवन नंबर होना चाहिए, ठीक है?
तो हमें इन पांचों डिजिट की मदद से बनाना है, तो इन पांचों में से इवन नंबर कौन कौन सा है, टू और फोर, तो यानी कि यूनिट प्लेस को हम या तो टू से फिल कर सकते हैं या फोर से, तो यानी कि यूनिट प्लेस को हम कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, टू तरीके से, ठीक है। अच्छा, टू और फोर में से कोई ना कोई यूज हो चुका होगा यहाँ पे, तो मतलब कि हमारे पास टेंथ प्लेस बच गया, तो टेंथ प्लेस बच गया तो टेंथ प्लेस को कितने तरीके से फिल कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है डिजिट्स कैन बी रिपीटेड, तो अगर यहाँ पे टू और फोर में से कोई यूज हो चुका होगा तभी हम पूरे डिजिट्स को यूज कर सकते हैं, मतलब कि टेंथ प्लेस कितने तरीके से फिल हो सकता है, पांच तरीके से। सो यूनिट प्लेस कैन बी फिल्ड बाई टू वेज, टेंथ प्लेस कैन बी फिल्ड बाई फाइव वेज, सो हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ टू डिजिट नंबर वी कैन फॉर्म, दैट इज 5 × 2 = 10। ओके, सो बाई दैट वे स्टूडेंट वी कैन सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन। सो इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो स्टूडेंट I will tell you the fundamental principle of addition. Then we will solve exercise 7.1. Okay. So till then, students, have a nice day. Take care. Thank you. And one more thing, student, please study carefully this chapter. Okay. Because if you will not study this chapter well, then it will create problem for you in the upcoming chapters. Okay. So whatever things I taught you today, please study carefully. And if you have not understood, please go through the book also, okay? Because when you will see the book, it will clear more, okay? So, student, remaining thing we will discuss in the next part, okay? Thank you.